नमस्कार। मैं आप सबका अपने चैनल दादी माँ की रसोई में स्वागत करती हूँ। आज मैं जो है बनाने जा रही हूँ आपको काढ़ा। इस समय बारिश का मौसम हो रहा है और हर घर में देखिए तो सर्दी जुकाम लगा हुआ है। सर्द गर्म का मौसम है, मौसम जैसे ही चेंज होता है तो बीमारियाँ आ जाती हैं। सबसे पहले तो बच्चों को पकड़ती हैं और एक घर में एक आदमी को पकड़ती है तो सबको हो जाता है। तो हम घरेलू नुस्खों से, जो हमारे पास घर में ही चीज़ें हैं, उनसे हम काढ़ा बनाएंगे। और एक तरह से कोरोना जो वायरस फैला हुआ है उसमें भी ये लाभदायक है। इम्यूनिटी बूस्टर जो आजकल लोग काढ़ा पी रहे हैं, एक तरह से देखिए तो उसी का है। अगर इसको रोज़ पिया जाए तो हमें सर्दी जुकाम कभी होगा ही नहीं। तो देखिए उसके लिए जो मैंने लिया हुआ है, थोड़ी सी जो ये काली मिर्च है, इलायची है, अदरक है, 2-3 लौंग है, दालचीनी है, तुलसी की पत्तियाँ और डाबर हनी। इन चीज़ों से अपना काढ़ा बनाएंगे। ये हमारे इम्यूनिटी को बढ़ाने वाला भी है और इसके पीने से सर्दी जुकाम एकदम गायब हो जाएगा। तो आइए इसको हम बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए, गैस पे मैंने पैन रख रखा है, 1 कप पानी डाल दिया। 1.5 कप पानी डालेंगे, 1.5 कप। और जब ये 1 कप पूरा जलाना है इसको, 1.5 कप पानी डाल दिया हमने। अब ये समझ लीजिए इसमें बाकी सब चीज़ डालेंगे और जब ये पूरा 1 कप जल जाएगा, आधा कप बचेगा तो हम छान लेंगे। तो अब हम इसमें डालते हैं लौंग डाल दिया हमने, इलायची खड़ी पड़ेगी, और अदरक और दालचीनी, अदरक और काली मिर्च और ये इलायची को हम कूट के डालेंगे। और तुलसी की पत्तियां जब आधा पानी पक जाए तब डालते हैं। तुलसी की पत्तियों को बहुत ज़्यादा नहीं पकाया जाता है। तो अब हम ये अदरक और काली मिर्च कूटेंगे। देखिए सबसे पहले हमने काली मिर्च ले लिया, इसी में हम अपनी इलायची भी डाल देंगे। अब हम इनको कूट लेंगे पहले, इसके बाद अदरक कूटेंगे। ये देखिए पानी उबल रहा है और ये अदरक, ये जो हमारी काली मिर्च और इलायची है उसको हमने कूट लिया है। अब इसको डाल देते हैं। अब इसके बाद जो है मैं अपना अदरक कूटूंगी। अब अदरक भी मैंने कूट लिया है, अब अदरक भी डाल देते हैं। ये देखिए बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेना है। एक आदमी के लिए है, ऐसे ही आप बना सकते हैं, पूरा परिवार पी सकता है इसको, थोड़ा थोड़ा दवाई के जैसा। अगर हम रोज़ पियेंगे तो हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी, कोरोना से ही बचाव होगा और सर्दी जुकाम से ही बचाव होगा। ये देखिए अब इसको हम पकने देते हैं, थोड़ा देर और पकेगा तो हम तुलसी की पत्ती डालेंगे। देखिए अब हमारा काढ़ा कुछ हद तक पक चुका है। अब इसके अंदर हम अपनी तुलसी की पत्तियां डाल देंगे और तुलसी की पत्तियां डाल के थोड़ा सा हम हिला लेंगे। अब बस थोड़ी देर में अब हो जाएगा, आधा कप पकने ही वाला है अब काढ़ा। ये बहुत ही बढ़िया काढ़ा, एक तरह से देखिए तो ये हर्बल टी है हमारा। हम रोज़ सुबह सुबह जो चाय पीते हैं उसकी जगह पे हमें इसको पीना चाहिए, इससे हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है। और आपको वीडियो पूरा देखना है और वीडियो पसंद आया करे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं बार बार बोलती हूँ। अब देखिए हमारा काढ़ा बनके तैयार हो गया है, पक गया पूरी अच्छी तरह से, आधा कप बचा है पानी, देख सकते हैं आप अच्छे से इसको। अब इसको हम छान लेंगे, छान के फिर इसमें हम शहद में मिलाएंगे। गैस को हम करते हैं बंद। और ये देखिए हमने छान लिया इसको। देखिए आधा कप ही बचा है ना, 1 कप पानी पूरा जल गया। और ये जो हमारा बचा हुआ है पदार्थ है, ये जो सारी चीज़ें, इनमें हम नॉर्मल चाय बना सकते हैं अपनी दूध वाली। इसके अंदर अभी बड़ी स्वादिष्ट की चाय बनती है। तो ये देखिए हमारा एक तरह से हर्बल टी समझ लीजिए, इसको बनके तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच जो है शहद। देखिए 1 चम्मच भर के शहद डाल देंगे।
और इसको मिला लेंगे अच्छे से। और मिलाने के बाद अब इसको गरम गरम ही पी लीजिए। ऐसे आप सुबह शाम 2-3 दिन पीजिए, आपका सर्दी जुकाम खांसी सब गायब हो जाएगा और आपकी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ जाएगी। कोरोना से भी आपका बचाव होगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। धन्यवाद।